कैसे आप सब लोग, तुम्हारा भाई फिर से आ चुका है भाई एक बॉम्ब सब लोग में। तो भाई हम जा रहे हैं भाई दोबारा से तुम्हारे लिए संडे राइड के लिए। भाई अभी मैं आपको एक चीज़ दिखाता हूँ यार। फिर ये चेक करे भाई, तुम्हारे भाई का पूरा वंपायर भीग चुका है भाई, लोग भी पूरा भीग चुका है भाई। और ये देखो भाई यार कितनी ज़्यादा बारिश हो रही है भाई, तब भी तुम्हारा भाई संडे राइड के लिए निकला है तुम्हारे लिए। मेरे डैडी बोल रहे थे कोई लोड नहीं जाने की, फिर भी मैंने कहा कोई बात नहीं पापा जी, इतना करना पड़ता है। तो अभी हम चलते सीधा अपनी राइड के लिए। अभी नहीं बताऊँगा मैं आपको कि कहाँ जा रहे हैं हम, वहाँ पहुँचने के बाद बताऊंगा, क्योंकि गाइस आप पूरा व्लॉग नहीं देखते। गाइस यार आप ये चेक कर सकते हो भाई, बादल देखो भाई कितनी नीचे नीचे आ रखे है भाई, कसम से बहुत औसम लग रहे हैं यार मेरे को। ये देखो अभी हम यहाँ रुके थे यार, इसको ठंड लग रही थी तो इसको सोल उड़ा दी। शकल दिखा इधर शकल तो दिखा। कैसे वाला वंपायर देखो भाई पूरा भीग चुका है भाई, तुम्हारा भाई भी भाई पूरा पूरा भीग चुका है यार। ये देखो आलोक कह रहा भाई ठंड लगने लगी, शकल दिखा शकल दिखा भाई, शकल भी नहीं दिखा रहा है। चलो कोई बात नहीं, अब ये देखो बादल, अभी हम चलते सीधा अपनी राइड के लिए। भाई यार एक बार ये चेक करियो भाई, बादल क्या ही औसम लग रहा है भाई, आंखों के सामने चल रहे हैं भाई, इतनी नीचे यार। ये देखो भाई इधर तो है नहीं भाई, इस साइड नहीं है भाई, इस साइड देखो भाई, जिस साइड खाई है जी बादल तो देखो। अरे यार कहाँ से आ गया बादल, देखो यार क्या ही औसम लग रहे हैं भाई। अगर ऊपर दिखाऊंगा भाई पूरा चिट्टा चिट्टा है, कुछ भी नहीं दिख रहा है, आगे भी कुछ नहीं दिख रहा है, बस भाई यहाँ नीचे अगर पेड़ आएंगे ना, इस कारण आपको अच्छे से बादल दिख रहे होंगे। ये देखो भाई क्या ये सब, चलते सीधा अपनी राइड के लिए। तो भाई यार आप लोग ये चेक कर सकते हैं, क्या ही औसम भाई, क्या ही औसम व्यू है भाई। ये चेक करिए भाई, तुम्हारा भाई देखो कहाँ खड़ा है, व्यू देखो क्या ही ज़्यादा औसम लग रहा है। बादल देखो कितने नीचे नीचे है भाई यार, कसम से यार। एक तो ये मंदिर भी नहीं मिल रहा भाई, इतनी देर से बंदों से पूछ रहा, मैप तो भाई जमे ही गलत बता रहा भाई, मैप पे भरोसा ना करना भाई, इतनी देर से घुमाया जा रहा है इधर उधर इधर उधर, मेरे को पता भी नहीं चल रहा भाई यार, बंदों से पूछ पूछ के जाना पड़ रहा है। अभी 5 किलोमीटर बता रहा था, अभी 7 बता रहा है, बताओ यार। कह रहे चेवे रोड से जाना पड़ेगा भाई, रोड पता कर करके जाना पड़ेगा भाई। चलो चलते। तो गाइस यार ये चेक करिए भाई, कसम से भाई मेरी फट के हाथ में आ रही है भाई, रोड देखिए यार कितनी गंदी रोड है। हम अब जाके पहुंचे भाई चेवा रोड में, गाड़ी बंद हो जा रही है भाई। ओए होए भाई कीचड़ कितना है यार, एक तो स्कूल के पास खड़ा नहीं पड़ेगी, मैं सोचा था नीचे ही खड़ा दूँ। सब पहुंचेगी यार, सुपर बाइक है क्या ऑफ रोडिंग नहीं कर सकती क्या, सब करेगी भाई। अब आगे थोड़ी रोड ठीक है, नीचे कीचड़ था, बाकी तो ये भी रोड वैसी ही है, पर लगे ठीक है, घंटा ठीक है भाई, क्या रोड है भाई कसम से। In 800 meters, turn left. इतनी देर से मंदिर ढूंढने के बाद अब मिला, और अब मिला भी तो भाई बाइक अपने स्कूल के बाहर खड़ी करेंगे, उसके बाद फिर ट्रैकिंग करनी पड़ेगी। अलग मतलब क्या ही बोलूँ यार, मतलब नीचे कोई वो नहीं बना सकते थे कि जगह हाँ बाइक भी खड़ी कर सकते वगैरह। चलो कोई बात नहीं, अभी मैं आपको स्कूल के बाहर ही दिखाता हूँ। अपना वंपायर यहाँ खड़ा करके अब जाके हमने देखो भाई ये है स्कूल, यहाँ पे बोला था बंदों ने खड़ी करने के, तो यहाँ जाके हमने खड़ी करी है। वो भाई और कसम से उस ट्रैक पे ना हालत ख़राब हुई थी, मेरा वंपायर को भाई मैंने R15 को ऑफ रोडिंग करा दी भाई, मायने रखता है वो भाई, ड्यूक वगैरह थोड़ी जो ऑफ रोडिंग कर लेगी, इतनी सी स्पेस है उसमें, मैंने तब भी उसको ऑफ रोडिंग करा दी भाई। कौन बोलता हो R15 ऑफ रोडिंग नहीं कर सकती भाई, मेरा व्लॉग देखना अच्छे से पता चल जाएगा भाई, ज़्यादातर मैंने उसको ऑफ रोडिंग ही मारी है। तो भाई यार देखो क्या ही नेचर है भाई, औसम है पूरा नेक्स्ट लेवल का भाई, चेक करो यार। बस अब हमारा यहाँ से ट्रैक स्टार्ट होने वाला है, और ये हमारा लुक कहाँ से, कहाँ मंदिर दिख रहा है बे, शायद होगा यार, मेरे को नहीं पता, बाकी पहुँच के पता चलेगा। अभी मैं आगे दिखाता हूँ आपको भाई साहब। भाई सब स्लिप होगी, रोड तो देख भाई कितनी गंदी है, बाइक अच्छा हो हमने स्कूल के बाहर ही खड़ी कर दी भाई, लेके आना तो भाई सारी बाइक नुकसान हो जाती खामो भाई। तो भाई यार आप लोग ये चेक करिए भाई, एकदम सुनसान सा है भाई, जब में सुनसान, कोई भी नहीं है, घर है यहाँ भाई बंदों के, एक बंदा एक भी नहीं दिख रहा भाई। हाँ नीचे पर दुकान है कि भाई, वहाँ पता करना पड़ेगा कि मतलब कहाँ से जाना है, कहाँ से भाई शॉर्टकट वगैरह भाई, कसम हालत ख़राब हो रही है भाई हमारी। देखो तो सही भाई एकदम जंगल जंगल, इतनी सी देखो भाई, इतनी सी पत्थर सी रोड है, इसी पे हम चली जा रहे हैं भाई, और आगे घर हैगा, वहाँ पता करना पड़ेगा भाई कि मतलब कहाँ से कहाँ जाना है यार, पता भी नहीं चल रहा भाई। भैया ये चेक करो यार, ये घर हैगा,
यहाँ पता करता हूँ भाई मैं कि मतलब किधर को जाना है हमको, तो अभी पता करके भाई इसके साथ ही साथ चलना। भाई जगह देखो यार, पैर स्लिप करने को हो रहा है मेरा। ये देखो, ये इस रोड से आना था हमको, मैं ऊपर से फिर आंटी से पता करके फिर आया हूँ भाई। पता नहीं भाई, आराम से आइयो भाई, तेरे पे चप्पल लगी, गिर गुरना मत जाइए तू। रोड देखो भाई, कितनी सी रोड है भाई यार, कसम से भाई। देखो भाई जगह तो एकदम भाई सेक्सी जगह भाई, ऑसम एकदम दिल को छू जाने वाली जगह है। जगह चाहे जितनी भी अच्छी हो, पर यहाँ पे भाई खतरा बहुत है भाई। सांप सूप निकल के आ गया तो डर तो लगता ही है ना भाई। अब ये 2 रास्ते आए, इधर तो नहीं है ना, इधर क्या होगा, इधर ही होगा भाई। आंटी कह रही सीधी सीधी रोड लोहे की पे, हाँ ये जा रही है यहाँ से, इसके साथ ही साथ जाना है हमको साहब। बाकी तो सब ओके है भाई, ज़िंदगी अच्छी चल रही है। एंजॉय करो भाई, मेरी तरह एंजॉय करो भाई, सही है भाई, है नहीं लोग भाई। अपनी लाइफ एंजॉय करो यार, मतलब मैं कह रहा हूँ कि अपनी लाइफ एंजॉय करो एकदम मेरी तरह। देखो तुम्हारा भाई, देखो भाई पहाड़ों में आ जाता है भाई जब मन करता है, क्या हर संडे पहाड़ों में आ जाता है तुम्हारा भाई। दुनिया गई बाहर में, तुम्हारा भाई आ गया पहाड़ में। बोल जा बाबा की ना लोग भाई यार क्या करे भाई, पहाड़ों के दिन ना तो भाई हमारा दिन ही नहीं कटता संडे का। अगर एक भी दिन ना जाओ ना तो ऐसा लगता है भाई मैंने किया ही क्या है इस दिन, कुछ नहीं होता भाई, कोई मज़ा नहीं आता भाई अगर उस दिन मैं कहीं नहीं गया तो। यार ये चेक करो भाई, ये रहा कुंड नहाने वाला। पर यार भाई यार एक्चुअली यहाँ बारिश का पानी भर गया, देखो कितना गंदा लग रहा है। कोई बात नहीं, अगर साफ पानी हो तो मैं तुम्हारा भाई पक्का डुबकी मारता इसमें, पर अभी भाई बारिश के पानी करके भाई कीड़े मकोड़े इसी में बढ़ गए यार। चलो कोई बात नहीं, ये देखो भाई वो रहा कुंड। बाकी अभी हम चलते सीधा मंदिर के लिए। तो भाई चेक करो, यही वाली लोहे की पाइप है, इसी के थ्रू जाना है, ऊपर जाना है ऊपर। भाई यार ये देखो तो सही, एकदम पूरा भाई जन्नत की तरह यार। जन्नत पे चढ़ने के लिए ना भाई हालत ख़राब हो जाती है, जो कि हमारी अभी हो रही है। ढंग से बोला भी नहीं जा रहा, देख रहे हो भाई। भाई पेड़ देखो कैसे से लग रहे हैं, एकदम सुनसान से है भाई। देखो यार नीचे घर है भाई, ऐसा लग रहा है कि 2 मिनट में चढ़ जाएंगे ना भाई। फट रही है भाई, दिल ऐसे दुख कर रहा है। अभी आगे रुक के भाई पानी पुनी भी पियेंगे भाई। भाई अपन स्टैंड भी लाए थे वीडियो बनाने के लिए, ऊपर इससे वीडियो शूट करूँगा भाई। यार कसम से भाई ट्रैकिंग करने में ना हालत जो है ना भाई ख़राब होती है भाई। मैं अभी तक कितने व्लॉग में ट्रैकिंग कर चुका हूँ, 2 से 3 व्लॉग में ट्रैकिंग कर चुका हूँ भाई। और जो सबसे सही ट्रैकिंग लगी है ना, एकदम बढ़िया एकदम, वो ये है। और जो भाई सबसे डेंजरस ट्रैकिंग थी ना भाई, वो थी कृष्णा के साथ थी भाई। कसम से हालत ना भाई ख़राब हो गई थी उसमें भाई चढ़ने में। ये तो भाई तब जब भी मान लो सीधी है, स्ट्रेट है, वो भाई ऐसे पहाड़ के ऐसे ऊपर को चढ़ना था सीधा एकदम, नहीं चढ़ा जाता भाई। कोई बात नहीं, ये भी ट्रैकिंग खतरनाक है, मैं नहीं बोल रहा, इसमें भी भाई हालत ख़राब हो रही है भाई हमारी। देख रहे हो हाफ, बोलना नहीं जा रहा भाई, हाफ नहीं लग रहा हूँ। चलो बाकी आगे दिखाऊंगा भाई। तो भाई यार अभी हम रुके थे भाई, थोड़ा रेस्ट कर रहे हैं भाई, इतनी देर से ट्रैक करके। अब जाके थोड़ी सांस में सांस आए भाई। देखो लोग पानी पी रहे हैं। इसके बाद अभी भाई वो 10 से 12 किलोमीटर ऊपर हो रहा है भाई, कसम से हालत ख़राब होने लग रही है भाई। वहाँ पहुँच के मंदिर पे पहुँच के खाना वाना खा के फिर उतर के फिर बाइक पे जाके फिर जाके वहाँ से सोलन की तरफ निकल के पेट्रोल डला के उसके बाद जाएंगे घर की तरफ भाई। अभी तो यार अभी तो स्टार्ट ही हुआ है, वो बोलते नहीं अभी तो मैंने स्टार्ट किया है, अभी तो स्टार्ट हुआ, अभी तो हालत ख़राब होगी और अभी तो कुछ भी नहीं है। देखो क्या ही सेक्सी। तो गाइस ये चक्कर है भाई, क्या ही ऑसम व्यू है भाई, पूरा बादलों से घिरा हुआ। और ये देखिए भाई पूरा सुनसान इलाका भाई के पीछे से भाई। अब जाकर रोड बड़ी मिली है। एक आंटी से पूछा मैंने, आंटी शिव जी का मंदिर कहाँ से पड़ेगा? तो उन्होंने बोला राइट साइड शिव जी का मंदिर है, बाकी लेफ्ट साइड माता जी का मंदिर है। मैंने कहा कोई बात नहीं, हमें तो शिव जी के मंदिर जाना है। तो फिर बोले बाबा के मंदिर चलते हैं।
बाकी आगे ओए होए, ये देखो भाई पेड़ गिर गया भाई। मेरे को भाई शुक्र मनाओ, जिस टाइम नहीं गिरा उस टाइम हम नहीं थे भाई। देखो पूरे वहाँ से तने से गया है, देखो यहाँ से खोखला हो गया था ना तभी गिरा ना लोग। अबे आग लगाई है क्या किसने? भाई आग लगाइए तब जाके गिरा है। अब ये ठंडे के लिए काम आएगा भाई लोगों के। अबे क्रॉस कैसे होंगे हम? अबे इधर से आ जाना, इज्जत से आ जा, क्या पेड़ को टापना, जब जगह दे रखी है तो इसे चलते। ये चेक करे भाई शिवडांग टेम्पल। अब जाके बता रहा हूँ भाई मैं आपको, शिवडांग टेम्पल आए थे भाई हम। भैया पूरा व्लॉग देखते हैं इसलिए मैंने आपको पहले नहीं बताया। यहाँ से भाई शायद अच्छे से नहीं दिख रहा होगा भाई, वहाँ पहुँच के दिखाऊंगा भाई। ये देखो भाई पूरा सुनसान सुनसान सा भाई, एक भी बंदा नहीं है भाई। हालत ख़राब। मैंने तो भाई जूते उतार दिए भाई, जूते वहाँ खोल दिए भाई क्योंकि पैर दर्द करने लगे थे, बड़े हार्ड जूते हैं वो। देखो भाई क्या ही नेचर है भाई, वो देख चेक करो भाई, वो है मंदिर, असली मंदिर। आपको जूम करके दिखाऊंगा ना यार, ब्लर हो जाता है, कोई बात नहीं। अब मैं आपको वहाँ पहुँच के दिखाता हूँ। तो भाई यार मंदिर भाई देखने में लग रहा है कि बहुत ज़्यादा पास है, ऐसी 5-10 मिनट में पहुँचेंगे ना भाई। हालत ख़राब होने लग गई भाई, धीरे धीरे अलग अलग से चढ़ाई आने लग रही है। देखो यार भाई क्या भाई डेंजरस लग रहा है। ओए इस पे फल लगा है कोई, देख, पर तोड़ भी नहीं सकते भाई कि तोड़ के खा ले। खाई के साइड तो पेड़ है, कैसे तोड़ेंगे? तो कोई पेड़ टूटा हुआ है, पेड़ के सहारे से मेरे को डर भी लग रहा है एक तरफ से। तो कोई बात नहीं, इतना थोड़ी गिर जाएगा। बाकी यार देखो यार क्या है, सुनसान है एकदम भाई, चेक करो यार, बहुत ज़्यादा यार वैसे सा है हॉरर टाइप का भाई। भोले बाबा भी ना भाई कहाँ कहाँ जगह ले लेते हैं, चेक करो भाई। अब भाई सीधा पहुँच के दिखाऊंगा भाई, ऊपर हालत ख़राब हो रही है बारी बारी फ़ोन निकाल के वीडियो बनाने में। सीधा अब मैं आपको ऊपर पहुँच के दिखाऊंगा यार। अब तुम्हारा भाई चप्पल में आ गया भाई, जूतों में चला नहीं जा रहा भाई। और ये चप्पल भी देख रहे हो कितनी ज़्यादा स्लिप कर रही है भाई यार। ये चक्कर है, चप्पल खोल के नंगे पैर हो चुका हूँ भाई। ओहो भाई यार ये आ चुका भाई कुंड, यहाँ बंदे नहाते हैं। और बाकी ये है भाई भोले बाबा का मंदिर, अभी अंदर से भी दिखाता हूँ भाई। इतने देर का ट्रैक करने के बाद अब जाके भाई भोले बाबा के मंदिर पहुँचे भाई। और लोग तो भाई यार वो चेक करे भाई, ऊपर पहले चढ़ चुका है। हर हर महादेव। भाई ये चक्कर, यहाँ नीचे ही जाना है, ये चक्कर है भाई। अब जाके मंदिर पे है भाई, कितना सुकून मिल रहा भाई। सर पे से भाई पानी पानी चूने लग गया है, हो क्या बोलते हैं, पसीना आने लग गया है। मैं कहा पानी चूने लग गया है भाई। ये चक्कर है भाई, अपने भाई की हालत भाई बहुत ज़्यादा ख़राब हो चुकी है भाई। अभी मैं दिखाता हूँ आपको आगे। हाँ 1 किलोमीटर, अबे यार अब भाई यार 1 से 1.5 किलोमीटर नीचे उतरना पड़ेगा पौड़ी पौड़ी, उसके बाद जाके मंदिर आएगा भाई। यहाँ से व्यू देखो क्या ही औसम आ रहा है भाई यार, कुछ चक्कर है भाई, क्या ही औसम व्यू आ रहा है भाई, पूरे बादलों से गिरा हुआ है। और ये रहा भाई हमारे भोले बाबा जी का मंदिर भाई, दिल से प्रणाम है भाई। देखो यार भाई, हर हर महादेव। यार 2 मिनट रुक जाए यार, ये बैग पकड़ ले, उसमें वो माउंट लगा हुआ है ना भाई। हर हर महादेव भाई, हर हर महादेव, हर हर महादेव भाई, हर हर महादेव। पास आ जा, हर हर महादेव भाई, हर हर महादेव भाई, मेरी सारी इच्छा है। गाइस आपको एक चीज़ दिखाता हूँ मैं कि यहाँ भाई ये वाली दीवार थपथा पान से डमरू की आवाज़ आती है। लोग थोड़ा पीछे हो जा, प्रॉपर दिखाइए गाइस। यहाँ नहीं आ रही ना, ये देखो आ रही है ना, पास आके जा रही गाइस, ये देखो। और कोई दीवार थपथा पाने से नहीं आ रही। और ये देखो पूरे भाई डमरू की आवाज़ आ रही है। ये भोले बाबा का करिश्मा भाई, पूरा भोले बाबा का करिश्मा भाई। हर हर महादेव। भाई 2 सेकंड पहले भाई 1% बादल नहीं था भाई, अब देखो भाई
पहाड़ तक नहीं दिख रहे भाई यार। देखो इतनी ज़्यादा धुंध हो चुकी है, धुंध नहीं मतलब बादल है भाई। धुंध तो भाई वैसे ठंड में पड़ते हुए, ठंड कहाँ है, गर्मी है भाई, यहाँ बादल ही आते भाई। देखो यार कुछ भी नहीं दिख रहा भाई। अभी तक वो पहाड़ एकदम क्लियर दिख रहा था, अभी कुछ नहीं दिख रहा भाई। मैंने आपको भी दिखाया भाई, ये वाली जो दीवार है उसको थपथपाने से भाई डमरू की आवाज़ आती है, बाकी कोई दीवार नहीं भाई। ये महादेव का करिश्मा है भाई, तभी तो मैं महादेव को भाई दिल से पसंद करता हूँ भाई। ऐसे ऐसे करिश्मा देखना है ना भाई, अपने भाई के साथ व्लॉग में बने रहना। ऐसी ऐसी चीज़ें और बहुत सारी चीज़ें दिखाऊंगा भाई। महादेव की कृपा से भाई मेरे जल्दी से 10K सब्सक्राइबर करा दो यार, फिर मैं और भी मतलब दूर दूर अच्छी अच्छी जगह जाऊंगा, जहाँ मतलब वो ये लोग भाई, हमने तो त्रिशूल देखा ही नहीं है भाई। हर हर महादेव भाई, क्या ही औसम त्रिशूल है भाई। देखो यार मतलब मैं कह रहा था कि और भी अच्छे अच्छे जगह जाऊँगा, वहाँ दिखाऊँगा आपको एक से एक व्यू भाई। अपने भाई के जल्दी जल्दी महादेव की कृपा से 10K सब्सक्राइबर करा दो भाई। अब व्यू दिखे क्या ही औसम है। तो अभी हम भाई जाते हैं भाई, खाना खुना खाएंगे। जा रहे भाई खाना खाने। ये माउंट लगा के आपको प्रॉपर दिखेगा भाई, तो इसलिए हम माउंट लगा के भाई दिखाऊंगा आपको। यहाँ से भाई पूरा बैक साइड दिखेगा। ये चेक करिए, हमारी स्टिक भाई पूरी खड़ी हो चुकी है। अभी मैं आपको यहाँ से दिखाता हूँ, मतलब इसमें लगा के दिखाता हूँ कैसा इससे दिखेगा यार। अब जाके भाई खाना खाने जा रहे, इतनी देर बाद चलने के बाद मम्मी ने भाई यार देखो पराठे दिए थे, आलू के अचार और आलू के पराठे खाएंगे। पूरी ब्रांड बनी हुई है। मजा आ गया भाई। टाइलाने वाला था तो भाई बहुत अच्छा लगा, मजा आ गया। भाई मैं आपको खाना खा कर दिखाऊंगा। तो यार अभी हम दोबारा नीचे आए थे भैया, और मिलते कीर्तन करेंगे, मैं दिखाता हूँ आपको। जय बोलेगी, जय बोलेगी। कब करोगे कीर्तन? बस अभी हमने एक भेंट गाएंगे, देखना। ठीक है, पूरा देखूंगा आपका कीर्तन। आप बताओ, अच्छे से बताओ। ये पूछ रहे हैं जी मंदिर के बारे में, आप बता रहे हैं। मंदिर के बारे में सारा कुछ बताओ। मंदिर का इसका हाँ भैया ज्यादा नॉलेज मेरे को भी है, पर मतलब शुरू से है ये। हाँ जी। बहुत प्राचीन मंदिर है ये, अच्छा बहुत पुराना मंदिर है ये, आज का नहीं है ये। तो आप बनाया पहले रास्ता ही होता था पगडंडी। अच्छा। ऐसे ही मंदिर जो आपको कभी जाना, अरकी जाना कभी, अरकी लुटरू महादेव का मंदिर है। लुटरू महादेव, वो भी माना अच्छा। वहाँ आप सिगरेट रखोगे अपने आप सुलगेगी। वो भोले सुलगाते हैं उसको, आप नहीं सुलगा के रखे, ऐसे सिगरेट रख दो सच्चे मन से, भी भोले इसमें आग लगा दे, उसी टाइम प्रचंड कर देते हैं उसको। हर हर महादेव, हर हर महादेव। और यहाँ से दूध का क्या था पापा, वो बताइए जरा। दूध निकलता था यहाँ पहले, वहाँ से डालूं को जरा। दूध निकलता था इस मंदिर में पहले, अच्छा इस शिवलिंग के ऊपर। लोगों ने इसका मिसयूज करना शुरू कर दिया, अच्छा, तब से बंद हो गया। पानी निकलता है, अब सिर्फ पानी निकलता है। जल गिरता है अब भी। हर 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 महादेव, जय बोल। यार अब कीर्तन शुरू होने वाला है भैया। करा बम बम भोलेनाथ का बोल, साचे दरबार की जय। जय करा शिव शंकर भंडारी का बोल, सच्चे दरबार की जय। ओ पार्वती देव हुए अगे शिवा ने नाद बजाया, हो पार्वती देव हुए अगे शिवा ने नाद बजाया। हो देखो लाड़ा चढ़ बैठते आया, चढ़ बैठते आया, बम बोले बैठते आया, चढ़ बैठते आया। दसो तेरी है जंडे, तेरा है लाड़ा, दसो तेरी है जंडे।
ਸਾਰਿਆਂ ਨੇ ਢੋਲ ਵਾਂਗੂ ਢਿੱਡ ਲਮਕਾਏ ਨੇ ਸਾਰਿਆਂ ਨੇ ਢੋਲ ਵਾਂਗੂ ਢਿੱਡ ਲਮਕਾਏ ਨੇ ਉਹ ਮਰਗਟਾਂ ਦੇ ਭੂਤ ਵੀ ਬਰਾਤੀ ਬਣ ਆਏ ਨੇ मार्केटा दे भूत भी देखो राती बन आए ने ਉਹ ਗੋਰਾ ਤੇਰੀ ਕਿਸਮਤ ਖੋਟੀ ਹੁਣ ਦੇ ਗਲ ਚ ਪਾਇਆ ਮੋਤੀ ਨਾਨ ਵੀ ਵਿਚੋਲਾ ਬਣ ਕੇ ਡਾਡਾ ਜ਼ੁਲਮ ਕਮਾਇਆ गोरा दा देखो लाड़ा चढ़ बैल पे आया चढ़ बैल पे आया भंगोला बैल ते आया चढ़ बैल ते आया ਓ ਨੀ ਸਈਓ ਗੱਲ ਦੋਰਾਂ ਕਹੀਏ ਓ ਨੀ ਸਈਓ ਗੱਲ ਦੋਰਾਂ ਕਹੀਏ ਓ ਦੇਖੋ ਇਸ ਬਾਬੇ ਨੇ ਮਖੌਲ ਕੀ ਬਣਾਇਆ ਏ देखो इस बाबे ने मखौल की बनाया रे ਪੰਗਾਂ ਦੀਆਂ ਬੋਰੀਆਂ ਵੀ ਨਾਲ ਲੈ ਕੇ ਆਇਆ ਏ ओ पंगा दिया बोरिया भी नाल लेके आया ਓ है ਗੋਰਾ ਤੇਰੀ ਕਿਸਮਤ ਖੋਟੀ ਹੁਣ ਦੇ ਗਲ ਵਿੱਚ ਪਾਇਆ ਮੋਤੀ ਨਾਲ ਮੁੰਨੀ ਦਾ ਟੋਲਾ ਬਣ ਕੇ ਡਾਡਾ ਜ਼ੁਲਮ ਕਮਾਇਆ गोरा दा देखो लाड़ा चढ़ बैल ते आया चढ़ बैल ते आया भंगोला ਤੇ ਆਇਆ चढ़ बैल पे आया भंगोले हर हर महादेव एक महादेव हर हर महादेव जय बोले बाबा जय शिव शंकर इसको बेचा कुछ होगा दूध को हाँ हम्म यहाँ से बोले अपन ने वो कर दिया पानी गिरने लग गया फिर तब से हैं चलो कोई बात नहीं भाई यार आप लोगों को भाई कीर्तन कैसा लगा भाई कमेंट में बताना भाई मेरे को तो भाई बहुत अच्छा लगा भाई कसम से वो भैया और तो भाई यहीं के रहने वाले हो तो ऊपर जा रहे हैं तो अभी हम भाई अपने वैम्पायर के पास जा रहे हैं भाई यार और भाई यार कीर्तन भाई क्या ही ज़बरदस्त कीर्तन था भाई कसम से भाई बिना गिटार के बिना किसी ताल सुन के बस वो डमरू की आवाज़ से उन्होंने वो भोले बाबा जी के पत्थर से डमरू की आवाज़ से भाई उन्होंने इतना अच्छा गाना गा दिया भाई वो गाना क्या कीर्तन गा दिया भाई क्या ही मस्त औसम लग रहा था भाई एकदम नेक्स्ट लेवल का भाई साहब आराम से आइयो भाई आप लोग मेरे चैनल को भाई सब्सक्राइब कर लेना पहले बता रहा हूँ अरे यार पैर स्लिप कर भाई यार एक्चुअली देखो भाई बहुत जोर की बारिश होने लग रही है भाई तो अभी भाई लोग रेन कोट पहन रहे भाई ताकि मेरा फ़ोन और ये भाई बैग भी गीला ना हो सामान है भाई इसके अंदर बाकी इलेक्ट्रॉनिक का वगैरह वगैरह मतलब बिजली वाली चीज़ें है भाई इसके अंदर फ़ोन हैगा माउंट वगैरह सब है भाई तो अभी मैंने आलोक को रेन कोट पहना दिया है तो अभी हम बाइक के पास चलते भाई ब्लॉग को अभी गाइस भाई ये चेक कर सकते हैं भाई कितनी ज़्यादा बारिश भाई हो रही है यार यहाँ पे अभी भाई यहाँ कम लग रही होगी क्योंकि जो पीछे बारिश होते हैं ना अभी यार यहाँ कम है ये थोड़ी ना नीचे सी जगह है वहाँ ऊपर है तो इस कारण ज़्यादा बारिश लग रही और भाई हम अपने वैम्पायर के पास भाई पूरा पहुँच चुके हैं अभी मैं आपको सीधा घर पहुँच के दिखाऊँगा भाई आलोक को देखो भाई जादू बना हुआ है आलोक भाई अभी हम सीधा घर पहुँच के दिखाऊँगा भाई पूरा तो भाई यार अभी हम ब्लॉग पे यहीं एंड करते चैनल को लाइक एंड सब्सक्राइब जरूर से कर देना आपको मिलेंगे नेक्स्ट बॉम्ब से लोग अपना वैम्पायर लोग भाई हम जा रहे थे घर पे ओके बाय बाय टाटा सी